आज मैं आपको बताऊंगा कि टेलीडाटा वन पैनल में जो डिवाइस का एलईडी कैसे ऑन करते हैं। वैसे पहले लॉगिन करेंगे, लॉगिन किया, कॉन्फ़िगरेशन में गए, उसके बाद सिस्टम में जाएंगे, सिस्टम में जाकर जनरल सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद आपका बर्जर एलईडी में जाएंगे। यहाँ से आप बर्जर ऑन ऑफ कर सकते हैं, फ्लैश एलईडी ऑन ऑफ कर सकते हैं। जो भी आपको एलईडी जलाना है, जो पैनल का बैकग्राउंड डिस्प्ले होता है उसको भी यहाँ से कर सकते हैं। ओके, थैंक यू।